मेरा से कुछ और काम है। सभी को नमस्कार। मैं राजेश कुमार आपके अपने YouTube चैनल राजेश इलेक्ट्रिकल में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो में मैं आपको प्रेशर बूस्टर कंट्रोल पैनल को बनाने से लेकर लगाने और उसके कनेक्शन से संबंधित सभी जानकारी प्रदान करने की कोशिश करूंगा। जहां पर हमारे घर के अंदर पानी का प्रेशर कम होता है, जैसे कि नल के अंदर या शावर के अंदर, वहां पर हमें उस प्रेशर को बढ़ाने के लिए हमारे घर की छत पर एक प्रेशर पंप को लगाया जाता है जो कि ऑटोमेटिक कार्य करता है। जैसे ही हम नल को खोल देंगे तुरंत पंप चालू हो जाएगा और नल को बंद करते ही पंप बंद हो जाएगा। यहाँ पर दो पंप का प्रयोग किया गया है जो कि ऑटोमेटिक एक के बाद एक अपने आप चेंज होकर चलेंगे। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं, आपके सामने एक टॉगलर रिले लगी हुई है, दो कंडक्टर, दो ओवरलोड रिले और एक डबल पोल की एमसीबी लगी हुई है। तो चलिए एक बार वायरिंग डायग्राम कनेक्शन पर नज़र डाल लेते हैं। तो ये मैंने इसका डायग्राम बनाया है। सबसे पहले डबल पोल एमसीबी के से फेस आउट होकर हमारे सिलेक्टर स्विच के अंदर चला जाएगा। वहाँ से मैनुअल वाली साइड पर निकलेगा और ऑटो वाली साइड पर निकलेगा। ऑटो वाली साइड पर निकलकर हमारा सीधा जाएगा फ्लोट स्विच के अंदर जो कि टंकी के अंदर लगा हुआ था। वहाँ से रिटर्न सप्लाई आएगी हमारी, वो जाएगी टॉगलर रिले की A1 पर और वहीं से उठकर इसकी कॉमन 1 कॉमन 2 पर चली जाएगी। ये इसकी A1 A2 है, यहाँ पर ये कॉमन 1 कॉमन 2, ये इसकी A1 A2 है। यहाँ पर इसको सप्लाई प्रोवाइड करेंगे तब ये काम करेगी। ये यहाँ पर हमारे प्रेशर स्विच की दो तारें यहाँ कर लगेंगी। यहाँ पर दो प्रेशर स्विच का ऑप्शन दिया गया है, तो दो प्रेशर स्विच के कनेक्शन होंगे यहाँ पर। चलिए अब शुरुआत करते हैं फेस की। ये आर फेस ले लिया है मैंने। ये यहाँ पर सिलेक्टर स्विच पर देना है मुझे, जो कि एमसीबी से आउटपुट होकर आएगा ये, और ये सिलेक्टर स्विच के कॉमन पर लग जाएगा। तो यहाँ पर मैंने इसके कॉमन पर फेस दे दिया है जो कि एमसीबी के आउटपुट से निकल कर आया है। दोस्तों ये डबल पोल का सिलेक्टर स्विच है। B1 से निकलेगी हमारी ऑटो के लिए और B2 से निकलेगी मैनुअल के लिए। चाहे तो मैं A1 से ले सकता हूँ, बट मैं एक ही पोल यूज़ कर रहा हूँ। ये हमारा है B2 वाला पॉइंट। इस पर से निकलेगी 1 नंबर जो कि हमारे ऑफ पुश बटन के अंदर इनपुट हो जाएगी। यह 1 नंबर हमारे पहले ऑफ पुश बटन के अंदर, फिर दूसरे ऑफ पुश बटन के अंदर इनपुट हो जाएगी। ये मैं जोड़ दे रहा हूँ। ये 1 नंबर इनपुट हो चुकी है। सेलेक्टर स्विच के B2 पॉइंट से निकलकर 1 नंबर वायर आई है, वो हमारे पहले वाले यानी कि नंबर 1 ऑफ पुश बटन के अंदर गई है और यहीं से ही नंबर 2 ऑफ पुश बटन के अंदर जाएगी। ये यहाँ पर इसका नंबर हो जाएगा 1A। पहले वाले का ओनली 1 है तो दूसरे वाले का हो जाएगा 1A। तो अब ये 2 नंबर ऑफ पुश बटन के अंदर भी वायर जोड़ दी है। तो दोस्तों अब हमारी 1 नंबर इनपुट हो चुकी है, 2 नंबर आउटपुट निकलेगी इसमें से। तो ये 2 नंबर हमारी ऑफ पुश बटन में से निकलकर ऑन पुश बटन के अंदर इनपुट हो जाएगी। ये ऑफ है और ये ऑन है। ऑफ में जुड़ेगी और ऑन में जुड़ेगी। ये ऑन पुश बटन की आउटपुट में से निकलेगी हमारी 3 नंबर वायर। ये 3 नंबर वायर हमारी ओवरलोड रिले के NC पॉइंट पर जाएगी जो कि 95 और 96 होते हैं। इसे चाहे 95 पर जोड़ दें चाहे 96 पर जोड़ दें, इनमें से किसी एक पर मैं इसे जोड़ रहा हूँ मैं। तो रिले के अंदर 3 नंबर इनपुट हुई है तो इसमें से निकलेगी 4 नंबर। ये 4 नंबर जाएगी हमारे कंडक्टर की A1 पर। ये 4 नंबर कंडक्टर की A1 पर चली जाएगी। ये 4 नंबर मैंने तैयार कर लिया है। ये रिले के नेक्स्ट पॉइंट में से निकलेगी। 3 इनपुट किया है तो 4 नंबर आउटपुट निकलेगी और ये कंडक्टर की A1 पर जोड़ दिया मैंने। अब ये है हमारा होल्डिंग कनेक्शन। ये कंडक्टर का NO है। इसके ऊपर नीचे 2 नंबर और 3 नंबर वायर लगेगी। ये एक मैंने वायर जोड़ दी है, ये कंडक्टर के NO पर जोड़ दी है। अब ये दूसरी वायर कंडक्टर के NO के आउटपुट में से जोड़ी जाएगी और ये हमारी वापस ऑफ ऑन पुश बटन के अंदर आकर लग जाएगी। ये जोड़ दे रहा हूँ मैं इसके अंदर। तो दोस्तों लगभग 4 मिनट के अंदर हमारे एक DOL स्टार्टर की वायरिंग कंप्लीट हो चुकी है। अब दूसरे स्टार्टर पर नज़र डालते हैं। सेम वायरिंग इसकी भी हमने ऐसे ही करनी है। सिर्फ नंबर जहाँ पर 1 है उसके साथ में A लगा देना है, 2 है उसके साथ में 2A लगा देना है, 3 है 3 के साथ में 3A लगा देना है, ताकि थोड़ा सा वायरिंग में डिफरेंस रहे। सेम वायरिंग पहले वाले स्टार्टर की जैसी रहेगी। यहाँ पर 4A कंडक्टर की A1 पर चली जाएगी, A2 में न्यूट्रल रहेगी, सभी इंडिकेटर्स की न्यूट्रल कॉमन रहेगी।
और ये न्यूट्रल हमारी मेन एमसीबी है, जो डबल पोल की एमसीबी है, जो ये जो आप देख रहे हैं, इसी में से निकलेगी हमारी न्यूट्रल सब के लिए। यहाँ से न्यूट्रल निकलेगी दोनों कॉन्टैक्टर की। पहले तो टॉगल रिले की A2 पर चली जाएगी, यहीं से ही हमारी कॉन्टैक्टर नंबर 1 को चली जाएगी, कॉन्टैक्टर नंबर 2 को भी चली जाएगी। और उसके बाद हमारा ये जो डिजिटल एम्पेयर और वोल्ट मीटर है, इस पर भी चली जाएगी, सभी इंडिकेटर्स पर भी चली जाएगी। तो अब ये दूसरे वाले स्टार्टर के लिए 2A वायर तैयार हो गई है। ये ऑफ पुश बटन में से निकलकर ऑन पुश बटन के अंदर इनपुट हो जाएगी। अब ऑन पुश बटन में से निकलेगी हमारी 3A, वो जाएगी हमारी ओवरलोड रिले की NC पॉइंट पर। सेकंड वाले स्टार्टर की ओवरलोड रिले जो लगी हुई है उसके 95 पर जाकर लगेगी ये। यहाँ से ये 3A निकल चुकी है, ये हमारे ओवरलोड रिले के NC पॉइंट पर चली जाएगी। यहाँ पर ये 3A जोड़ दे रहा हूँ मैं। वो हमारी यहाँ से निकलेगी 4A रिले के दूसरे पॉइंट से, और ये चली जाएगी हमारी सीधा कॉन्टैक्टर की A1 पर। ये 4A निकली है और ये कॉन्टैक्टर का A1 है, इस रेड वायर के पीछे, वहाँ पर A1 पर जोड़ दी जाएगी ये। तो ये मैंने जोड़ दी है। अब हमें सेम पिछले वाले स्टार्टर की तरह होल्डिंग पॉइंट के कनेक्शन डन करने हैं। उसके लिए 2A वायर तैयार कर लिया मैंने। ये हमारे ऑन पुश बटन में से लगकर कॉन्टैक्टर के NO में जोड़ दी जाएगी। ये हमारा सेकंड ऑन पुश बटन है, इसके एक वायर नीचे लगेगी और एक वायर ऊपर लगेगी, और वो दोनों वायर कॉन्टैक्टर के NO पर ऊपर और नीचे जोड़ दी जाएगी। ये 2A कॉन्टैक्टर के नीचे जोड़ दी है। अब इसके ऊपर से निकलेगी एक वायर, वो जाकर ऑन पुश बटन के ऊपर लग जाएगी ये। तो ये ऑन पुश बटन के ऊपर 3A वायर जोड़ दी गई है। अब ये हमारा स्टार्टर कंप्लीट हो चुका है। कॉन्टैक्टर की A1 पर सप्लाई पहुंच चुकी है और होल्डिंग कनेक्शन भी डन हो चुके हैं। तो अब हमारे सेलेक्टर स्विच के B1 से वायर निकलेगी, जो कि फ्लोट स्विच के टर्मिनल पर जाकर लगेगी। ये B1 पर निकलेगी हमारी वायर और ये जाएगी हमारे फ्लोट स्विच के टर्मिनल पर। यहाँ पर इस वायर का मैंने नाम दे दिया है WS1। अब ये WS1 टर्मिनल नंबर 1 पर लगेगी। टर्मिनल नंबर 2 से निकलेगी WS2, ये जाएगी हमारी टॉगलर रिले की A1 पर। यहाँ से निकलेगी सेकंड वाले टर्मिनल से, और ये हमारी है टॉगलर रिले, जहाँ पर लिखा है ना 230 वोल्ट AC न्यूट्रल दे दी गई है, और यहाँ पर मुझे फेस देना है। ये WS2 यहाँ से आकर लगेगी, इस टर्मिनल से निकलेगी, ये मैंने जोड़ दी है। अब ये जाएगी हमारी टॉगलर रिले की A1 पर। तो अब हमारे इस WS2 से ही फेस रिटर्न में आएगा, वो टॉगलर रिले की L1 पर चला गया, यहीं से कॉमन 1 पर, और यहीं से ही कॉमन नंबर 2 पर जाएगा। ये जो आप देख रहे हैं टॉगलर रिले L1 पर हमने SW2 जोड़ दी है, यहीं से कॉमन 1 और यहीं से ही कॉमन 2 पर चला जाएगा। ये मैंने पहला जोड़ दिया है, कॉमन 1 पर जोड़ दिया है, कॉमन 2 पर भी जोड़ दिया है, और ये फेस उठाया है मैंने SW2 से, यानी कि टॉगलर रिले की L1 से उठाया है। यहाँ पर ये कॉमन 1 को सप्लाई दी है, ये कॉमन 2 से आई है। अब कॉमन 2 को सप्लाई देनी है SW2 से। ये मैंने SW2 के साथ ही वायर जोड़ दी है, थिम्बल को पंच करके उसके ऊपर स्लीव चढ़ाकर हीट कर दिया है ताकि अच्छी तरह से पकड़ बनी रहे। अब मैं इसे यहाँ पर जोड़ देता हूँ, L1 वाले पॉइंट पर जोड़ देता हूँ। इसे हम L1 भी बोल सकते हैं, A1 भी बोल सकते हैं। पंप 1 यानी कि 1 नंबर स्टार्टर के लिए निकलेगी, पंप नंबर 2 यानी कि 2 नंबर स्टार्टर के लिए निकलेगी। चलिए अब एक बार डायग्राम पर दोबारा से नज़र डालते हैं। NO से सप्लाई निकल कर आएगी हमारी ओवरलोड रिले की इनपुट पर, यानी कि 95 पर आएगी, और ऐसे ही दूसरे वाले से निकल कर आएगी हमारी कॉमन नंबर 2 से निकल कर आएगी, वो भी हमारे दूसरे वाले स्टार्टर की जो ओवरलोड रिले है उसकी इनपुट यानी 95 पर आकर लगेगी। 96 पर नहीं देनी है, उससे रिले डायरेक्ट हो जाएगी।
फेज़ हमेशा कंडक्टर की A1 पर रिले के थ्रू ही जाना चाहिए, चाहे वो मैनुअल जा रहा हो या ऑटो में जा रहा हो। अब आप ये जो देख रहे हो SW1, ये हमारे प्रेशर स्विच की 2 तारों के टर्मिनल पर आकर लगेंगी। ये SW2 ऐसे सेकंड नंबर प्रेशर स्विच की 2 तारें दूसरे टर्मिनल पर आकर लगेंगी। यहाँ पर SW1 ऊपर वाली साइड भी है, ये PS1 प्रेशर स्विच नंबर 1 के लिए है, और ऐसे ही PS2 प्रेशर स्विच नंबर 2 के लिए तारें आकर लगेंगी। ये तारें सीधी नीचे टर्मिनल पर चली जाएंगी। अब ऐसे ये PS2 प्रेशर स्विच नंबर 2, SW1 SW2, यहाँ पर प्रेशर स्विच की 2 तारें आकर लगती हैं। अब ये चारों तारें इन टर्मिनल पर आकर लग जाएंगी, PS1 और PS2। पहले वाले पे फ्लोट स्विच की 2 तारें और उसके बाद प्रेशर स्विच की 4 तारें। अब एक बार दोबारा से डायग्राम पर नज़र डालते हैं। यहाँ पर अब हमारे इस NO से वायर निकलेगी जो कि ओवरलोड रिले के NC पॉइंट पर जाएगी इनपुट में 95 पर, और ऐसे ही सेकंड वाले NO से निकलेगी, वो ओवरलोड रिले के NC 95 पर चली जाएगी। यहाँ से निकलेगी और हमारी इस रिले के इनपुट यानी कि जो पहले वायर मैंने जोड़ी थी उसमें देनी है, ऐसे दूसरे वाले की जोड़नी है। इन्हें भी अभी जोड़ दिया जाएगा। ये मैंने यहाँ से NO में वायर जोड़ दी है टॉगलर रिले के, और ये मैंने ओवरलोड रिले के इनपुट में जोड़ दी है कंट्रोल टर्मिनल पर, और ऐसे ये दूसरे वाले भी जोड़ दिए मैंने ये। और अब ये हमारा स्टार्टर लगभग कंप्लीट हो चुका है। अब पैनल को सिंगल फेज सप्लाई देकर चालू कर दिया गया है। फ्लोट स्विच वाले टर्मिनल को मैंने शॉर्ट कर दिया है। अब एक वायर का टुकड़ा लेकर मैं प्रेशर स्विच नंबर 1 को आपस में शॉर्ट करता हूँ, तब ये कंडक्टर होल्ड हो रहा है। हर बार जैसे ही प्रेशर स्विच ऑन होगा तो पहले पंप नंबर 1 को सप्लाई मिलेगी, जब वो ऑफ हो जाएगा और दोबारा से ऑन होगा तब दूसरे वाले पंप को सप्लाई मिलेगी। 1 बाय 1 यानी कि आपस में इंटरचेंज होकर ये चलेंगे, ये न कि दोनों एक साथ चलेंगे। जैसे कि एक पंप चल गया और वो बंद हुआ, नेक्स्ट टाइम पर दूसरा पंप चलेगा। अभी ये इसे मैनुअल चला कर देखते हैं। यहाँ पर ये ऑफ इंडिकेटर के कनेक्शन आपस में इंटरचेंज हो गए हैं, इन्हें मैं सही कर दूंगा। तो ये यहाँ पर पुराना सिस्टम लगा हुआ है, पुराने पंप पुराने पैनल इन सब को हटा दिया जाएगा। इनकी जगह पर अब क्रैम्पटन ग्रिप्स के ये नए पंप लगा दिए जाएंगे जिन्हें कि प्लम्बर फिट करेगा। तो पुराना सिस्टम मैंने सारा हटा दिया है, नए पंप फाउंडेशन पर रख दिए हैं। अब प्लम्बर इनकी पाइपिंग का कनेक्शन करेगा के साथ में। ये इसलिए होता है जहाँ पर सिंगल पंप का यूज़ होता है ना, वहाँ पर इसका फ्लोट स्विच का यूज़ होता है। हमारे यहाँ पर लगाना है पैनल हमें यहाँ पर, तो हमारा फ्लोट स्विच डाकर टंकी में लगेगा और उस टंकी से ही डायरेक्ट पैनल के अंदर कनेक्शन हो जाएगा, टोटल फेस और अर्थ। तो ये देखिए, ये फेस पहले आया हमारा फ्लोट स्विच के अंदर गया है ये, ठीक है जी। अब इसमें से निकल के आया है इस ब्लैक वाली वायर के अंदर। ये ब्लैक वाली वायर हमारी गई है प्रेशर स्विच के अंदर, देख रहे हो आप, ये इसके अंदर गई है। यहाँ पे प्रेशर स्विच से रिटर्न आई है रेड वाली, और ये रेड वाली चली गई है मोटर की वाइंडिंग में। तो ना तो हमें यहाँ पर इस फ्लोट स्विच का काम करना है और ना ही इस प्रेशर स्विच का। यहाँ पे प्रेशर स्विच कमांड देगा हमारी पैनल को और पैनल कमांड देगा मोटर को। तो इसलिए यहाँ से इस प्रेशर स्विच के कनेक्शन हट जाएंगे, फ्लोट स्विच के भी कनेक्शन हट जाएंगे, और सप्लाई की जो वायर है वो डायरेक्ट इसके अंदर लग जाएगी। तो प्रेशर स्विच की वायर यहाँ से हटा दी है, ये वाली दोनों वायर अलग हो गई हैं, ये कनेक्शन होंगी पैनल के साथ में, और फ्लोट स्विच की वायर निकाल दी है। ये सप्लाई की वायर आई है, ये डायरेक्ट इसमें जुड़ जाएगी हमारी। ये सप्लाई वाली वायर डायरेक्ट वायरिंग के अंदर चली गई है। अब यहाँ पर इसका रोल ख़त्म। ये जो वायर आई है ये इसके साथ जुड़ जाएगी। तो दोस्तों, अभी ये भाई साहब हैं हमारे, प्लम्बिंग का काम कर रहे हैं, फिटिंग वगैरह सब ये कर देंगे। मैं इलेक्ट्रिकल के कनेक्शन करूँगा और पैनल को इंस्टॉल करूँगा। मोटर के अंदर कैसे कनेक्शन करने थे वो तो मैंने आपको बता ही दिया है। अभी थोड़ी देर में पैनल के कनेक्शन और करूँगा मैं। पैनल दीवार पर हैंग कर दिया है।
पंप की तार जोड़ दी है, बोर्ड है पंप 1 पंप 2, इनकी सप्लाई निकल कर इस बोर्ड में आएगी और इस बोर्ड से आगे वो टॉप लग जाएगा, वो टॉप जो है वो सॉकेट में कनेक्ट हो जाएगा। तो ये प्रेशर स्विच है यहाँ पर और दूसरा ये वाला है यहाँ पर, दोनों में से किसी एक का कनेक्शन कर सकते हैं हम, तो मैं इस वाले का कनेक्शन कर रहा हूँ। इसमें बड़ी दो तारें लगी हुई हैं, ये पीसीबी में ये दो तारें जोड़ देंगे। इसकी अगर हमें सेटिंग करनी है तो एक तो ये देख रहे हो आप, रेंज पे हमें सेलेक्ट करना होता है कितने केजी तक प्रेशर मेंटेन करना है, और ये डिफरेंस अभी इसमें 4 केजी का सेट है, डिफ़ॉल्ट सेटिंग है ये, और डिफरेंस इसने डाल रखा है 1.5 केजी का। 1.5 केजी प्रेशर ड्रॉप होते ही 1.5 केजी प्रेशर ड्रॉप होते ही पंप स्टार्ट हो जाएगा, 4 केजी मेंटेन होते ही पंप बंद हो जाएगा। दोस्तों पैनल की आउटपुट सप्लाई निकल कर आएगी इस बोर्ड में, और इस बोर्ड से चली जाएगी हमारी इन मोटर के अंदर, ये जो आप देख रहे हो। और ये टॉप है हमारे इस पैनल की सप्लाई के लिए। पैनल में सप्लाई आ चुकी है। इसके ऊपर ये टैंक लगा दिए जाएंगे, प्रेशर टैंक। उसके बाद लगभग हमारा सारा काम कंप्लीट हो चुका है।